हेलो फ्रेंड्स, आज हमने मंगाया है डेल का कीबोर्ड। तो ये हमने मंगाया है फ्लिपकार्ट की साइट से। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं किस तरह से आया हमारा। तो देखिए, हम इसको कट करने जा रहे हैं। ये हमारा अनबॉक्सिंग का पहला वीडियो है, इसलिए बहुत ज़्यादा धैर्य की ज़रूरत है हमें। इससे पहले हमने कभी अनबॉक्सिंग किया नहीं है। तो ये है हमारा कीबोर्ड। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इस पे MRP लिखा है 1799 यानी कि 1799 रुपया। और ये है KB216। तो चलिए इसके अंदर देखते हैं। ये डेल का कीबोर्ड मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, तो इसको अंदर से देखते हैं। इसमें तो बहुत लेयर की सिक्योरिटी दिया है फ्लिपकार्ट वाले ने और कंपनी वाले ने भी। और इसके अंदर देखते हैं। वीडियो बंद का है हुई के रुका यार। ये निकल क्यों नहीं रहा? इस तरफ से देखते हैं। इस तरफ से निकल जाएगा। फंस रहा है कहीं पर। इसका केबल लगता है यहाँ से खोलने वाला है। इसका मेनली यहाँ से खुलता है और हम लोग कोने से खोल रहे हैं। ये है एक्चुअली हमारा कीबोर्ड डेल का, और इसके कुछ सेफ्टी मेजरमेंट दिए हैं। इसके साथ रहता है। इसकी 6 महीने की वारंटी रहती है हमारा। और ये है पूरा एकदम चमचमाता हुआ हमारा कीबोर्ड। अब इसको चाहे से टाइप करो, डेल की है, एकदम स्लिम है और सबसे बढ़िया लगता है हमें। इससे सस्ते भी आती है, लेकिन ये सस्ते में भी है और किफ़ायती है। तो थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो एंड आई होप आप इसको लाइक करेंगे। धन्यवाद।